हेलो गाइस, आर एस गेमिंग। तो गाइस व्यू देखो आप, कितना बढ़िया आ रहा है सामने। तो चलते सीधे ऑफ रोड निकलने। और ये हमारा इंजन बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर हम बिल्कुल रेडी और हम जाएंगे सीधे ऑफ रोडिंग करने। तो सीधे हम सीधे से चले ऑफ रोडिंग करने। सुबह से शाम का टाइम हो रहा है। तो गाइस ये देखो कितना बढ़िया तरीके से चल रही है। और लाइट्स भी काफ़ी तेज़ है इसकी। और थोड़ा सा अंधेरा हो रहा है इस चक्कर में। अल्ट्रा पावर स्पीड भी डाल सकता हूँ इसमें। और टायर भी मैं चेंज कर सकता हूँ इसकी। थोड़ी फंस चुकी है। रिवर्स लेता हूँ गाइस। गाइस थोड़े से टायर्स के हम थोड़े से चेंज करते हैं क्योंकि ये थोड़ी स्लो चल रही है। तो उसके टायर थोड़े मॉडिफाई करते हैं। बड़े टायर रखेंगे गाइस क्योंकि ऑफ रोडिंग वाले ही चाहिए। वाइट अच्छे लग रहे हैं गाइस या ये ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। हैवी टायर 3x4 अल्ट्रा पावर स्पीड गाइस। थोड़ा सा मैं उसको ऊपर भी उठा देता हूँ, एक सेकेंड। से तो गाइस यहाँ पे हमने उठा दिया है अल्ट्रा पावर स्पीड। क्या टायर है गाइस। पावर देखो आप गाइस, इसकी पावर देखो आप। लाइट्स ऑन कर दी गाइस इसकी मैंने। रिवर्स लेते हैं थोड़ा सा, थोड़ा अंदर की साइड डालते हैं पहले इसको। अल्ट्रा पावर स्पीड डालते हैं। नहीं निकल पा रही गाइस। रिवर्स लिया है। 4x4 भी लगाने के बाद भी नहीं निकल रहा। थोड़ा सा साइड कट मारते हैं इसमें। इधर निकलेगी। मशीन अंदर को जाते हैं। होली का टाइम चल रहा है। गाइस मशीन अंदर पहुंच चुकी है और हम ये उतर जाते हैं। तो गाइस मेरे चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना। बाय, टेक केयर, जय श्री राम।